रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हाफ़िज़ ऑटो वाक़े पर आज आपको दिखाने जा रहा हूँ मोटरसाइकिल का मुकम्मल इंजन कैसे साफ़ किया जाए। जो गाड़ी से इंजन का लीक होता है उसकी वजह से जो है इंजन गंदा हो जाता है और वो पेट्रोल से साफ़ नहीं होता। तो आज हम आपको दिखाएंगे बिल्कुल कम रेट पर, यानी कि 50 रुपये में आप मुकम्मल इंजन की कैसे सफाई कर सकते हैं, और वो भी बिल्कुल न्यू। हम आपको वीडियो के एंड तक आपको दिखाएंगे कि मुकम्मल इंजन कैसे साफ़ होता है और इसमें क्या क्या इस्तेमाल होता है, आपको हम बाद में बताएंगे इंशाल्लाह। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें।